क्या आपने अपने दिमाग से ये पूछने की कोशिश की है कि बार बार उबासी के बाद आंसू आने की साजिश की है? गाइस, क्या आपके क्यूरियस माइंड ने भी कभी ये सोचा है कि क्यों आते हैं आंसू उबासी लेने के बाद? वेलकम टू द न्यू वीडियो ऑफ 1 मिनट साइंस। गाइस, जब हम यौन यानी उबासी लेते हैं तो हमारे फेस की मसल्स कॉन्ट्रैक्ट हो जाती हैं और वो लैक्रिमल ग्लैंड जो कि टीयर ग्लैंड है जहां से आंसू आते हैं उस पर प्रेशर डालती है, जिसकी वजह से टीयर हमारी आईज में पंक्टम के थ्रू आ जाते हैं। गाइस, जब जब हम आई ब्लिंक करते हैं पंक्टम ही आईज को वेट रखता है।